अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं फैंसी बर्ड्स जी। ये आज अल्हम्दुलिल्लाह एक और शिपमेंट 18 चीज़ों की जो है, ये एक भाई हैं हमारे, तो उनकी ज़रा एक बड़ा उससे आए हैं, तो उनको जी 18 के 18 पीस माशाल्लाह से पहले क्लच के दे दिए हैं। बड़े हमारे प्यारे भाई हैं, उनके साथ एक बड़ा मुनासिब किस्म का एक ताल्लुक़ है। अल्लाह पाक करे कि ये भी हमारे जो हैं पक्के कस्टमरों में से हो जाएँ।